हे गाइस, गुड इवनिंग एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज है बुधवार और अभी जो है टाइम हो रहा है शाम के, बज चुके हैं ठीक 6। और आज जो है ना, अभी थोड़ी देर पहले मैं लाइव आई थी, करीब 4:30 बजे के आसपास मैं लाइव आई थी। और बहुत कम आती हूँ मैं वैसे लाइव, क्योंकि मेरे को ज़्यादा लाइव आना अच्छा नहीं लगता है। लेकिन आज मुझे नींद नहीं आ रही थी तो मैं ऐसे लाइव आ गई और बिना अपडेट की आई। काफ़ी कम लोग थे लाइव में, लेकिन मुझे फिर भी अच्छा लगता है। 2-4 लोग भी आते ना मेरी लाइव में और बातें करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बस ज़्यादा देर के लिए नहीं आई, सिर्फ आधा घंटे के लिए आई होंगी। और वंशिका जो है ना डांस क्लास गई थी तो आने वाली है, उसका टाइम हो चुका है, बस आने वाली होगी अभी। और वेदांश जो है ना वो सो चुका है और वो उसको मेरा फ़ोन चाहिए था, बहुत देर से वो मेरा फ़ोन मांग रहा था, मुझे अपना फ़ोन दे दो, फ़ोन दे दो। तो मैंने बोला ठीक है, एक काम कर, तो मुझे सुला दे और फिर फ़ोन लेके चले जाना जब मैं सो जाऊँगी। तो वो मेरे पास आके लेटा, मुझे सुलाने के चक्कर में ना वो खुद ही सो गया। तो वो सो रहा है और मेरी बन रही है चाय। किचन में अभी चाय चढ़ा के आई हूँ, तो मैंने कहा चाय भी चढ़ा देती हूँ, अपना व्लॉग भी स्टार्ट कर लेती हूँ। चाय के बहाने से एक काम होता है, चाय के बहाने से ना मेरा व्लॉग स्टार्ट हो जाता है। मैं कितनी भी कोशिश करती हूँ ना कि सुबह से या दोपहर से व्लॉग स्टार्ट करूँ, बहुत कम हो पाता है कि मॉर्निंग से और दोपहर से व्लॉग स्टार्ट होता है। आ गई वंशिका, पहले मैं दरवाज़ा खोल के आऊँ। आ गई। थक गई। थक गई? पसीना आ रहा है, खुद देख लो। अरे गर्मियाँ आ गई, गर्मियाँ आ गई तो पसीना तो आना ही है ना। तो वंशिका जो है आ चुकी है। वंशिका ये अपने कपड़े संभालना, ठीक है? उधर और डस्टबिन है। हाँ, वो भी बाहर से अभी अंदर लेकर आना है। तो बस चलिए फटाफट से, मेरी चाय जो है बनके रेडी ही है, थोड़ा सा और पकेगी 2-3 मिनट। और चाय बनाने के बाद चाय पीती हूँ एंड उसके बाद फिर आप लोगों से मैं मिलती हूँ। तो चाय लेके पहुंच गई हूँ बेडरूम में और यहाँ पर मैं देखूंगी टीवी और आप देखो बेड पे कितना सारा सामान ना वंशिका ने फैलाया हुआ है। फैलाया दोनों ने था, वंशिका ने भी और वेदांश ने भी। तो पहले मैंने सोचा मैं चाय पी लूँ एंड उसके बाद मैं फिर से आ गई हूँ किचन में और थोड़ी सी जो है सब्जियाँ लेकर आई थी दोपहर में, तो उन्हीं को निकालूंगी और अलग अलग करके रख दूंगी। क्योंकि जो सब्जी वाला है उसने इकट्ठे ही सारी सब्जियाँ डाल दी, एक ही पन्नी में डाल दी, तो इसीलिए मैं उसको जो है अब अलग अलग करके रख रही हूँ। और उसके बाद मुझे इन्हें इनकी जगह पे रखना है अलग अलग करके। तो यहाँ पर क्योंकि सब्जियाँ मेरे सामने रखी हुई थी सारी, तो मैंने सोचा अब मैं इनको कट भी कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे जो है आलू और गोभी की सब्जी बनानी थी। तो मैं वंशिका को बोल रही हूँ कि जितना भी सामान तुम लोगों ने फैलाया है उसको अच्छे से जो है क्लीन कर दो। तो यहाँ पर वंशिका के जो ड्रेस है, स्कूल ड्रेस, वंशिका डेली गंदी करके लाती है, एक दिन भी ऐसा नहीं होता है जब उसके कपड़े नहीं धुलते स्कूल के। तो वहीं पर वो कर रही है और उनको धोने के लिए रख रही है। और यहाँ पर डांस भी करती रहती है और मेरे पास भी आती रहेगी, डांस भी करती रहेगी और काम भी करती रहती है। तो ये होता है। और इधर मैं जो है गोभी आलू कट कर रही हूँ बैठे बैठे, क्योंकि सब्जी सारी जो है मेरे सामने ही रखी थी, तो मुझे उठ के कहीं जाना ही नहीं था लेने के लिए। तो मैंने सोचा कि सब्जी बाद में उनकी जगह पे रख दूंगी, पहले इन्हें अच्छे से काट लेती हूँ। और मैं सब्जी कट कर ही रही थी तो मैंने वंशिका को बोला कि अब रूम क्लीन करने की बारी आई है। तो वंशिका ने बोला ठीक है। और यहाँ पर देखिए अब वो डांस भी कर रही है, टीवी ऑन था, गाने चल रहे थे। और साथ साथ ना ऐसा होता है कि जब बच्चे मस्ती के मूड में होते हैं और उन्हें काम बोलो ना तो वो बहुत अच्छे से काम भी कर देते हैं। वैसे बच्चों के मूड की बात होती है, बहुत बार ऐसा होता है कि मैं बस बोलती रह जाती हूँ तो भी नहीं करती है, लेकिन आज जो है ना मैंने एक ही बार बोला और वो मान गई। तो रूम क्लीन करने में उसे बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो देखिए आप किस तरीके से ना वो पूरा बेड एकदम से अच्छे से ठीक कर देगी। तो इतना काम जो है मेरे लिए आसान हो जाता है, हल्का हो जाता है। फिर मुझे लगता है कि हाँ मेरी बेटी अब बड़ी हो गई है कि मेरे साथ हेल्प भी जो है करवाने लगती है। और ऐसे बहुत सारे काम हैं छोटे छोटे जो वंशिका कर देती है और मेरे लिए काफ़ी हेल्प हो जाती है। तो अगर मैं उसको कभी मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा भी ख़राब होती है तो मैं उसको अगर यूँ भी बोलती हूँ कि बेटा थोड़े से चाय के कप हैं आप वो धो दो, तो वो भी धो देती है। तो बहुत अच्छी है, वो काम बहुत अच्छे से करती है, बहुत अच्छे से मेरी हेल्प कराती है। तो आप देखिए उसने कितने अच्छे से जो है ना पूरा रूम क्लीन कर दिया है। और मैं आ गई हूँ किचन में सब्ज़ी बनाने के लिए। तो यहाँ पर आलू और गोभी है और थोड़ी सी मटर थी मेरे पास जो छील के रखी हुई थी, तो मैं वो भी इसमें ऐड कर दूँगी। और जब तक कढ़ाई गर्म होती है और उसमें मैंने तेल अभी नहीं डाला है,
तो यहाँ पर तेल ऐड करने के बाद मैं इसमें प्याज वगैरह भी कट कर दूँगी साथ के साथ। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी प्याज और लहसुन जो मैंने कट किया हुआ है, और राई का मैंने इसमें तड़का दिया था। और जब तक प्याज और लहसुन अच्छे से ब्राउन होता है मैं इसमें ऐड कर दूँगी टमाटर। तो टमाटर भी मैं साथ के साथ कट कर रही हूँ। और यहाँ पर अब इसमें बेसिक मसाला ऐड कर दूँगी टमाटर डालने से पहले। नमक छोड़ के इसमें सारे मसाले मैंने ऐड कर दिए हैं। और अब डालूंगी टमाटर, और टमाटर के बाद मैं इसमें नमक डालूंगी। और साथ में जो है विदांश भी उठ गया था, काफ़ी देर में उठा वो, तो उसके लिए मैं मिल्क भी गर्म कर रही हूँ क्योंकि उठते ही बच्चे जो है मिल्क मांगते हैं। तो विदांश अभी उठा है, तो तब तक सब्जी को मैं अच्छे से चला दूँगी। और अब मैं इसको ढक के रख दूँगी, बिल्कुल लो फ्लेम पे ये पकती रहेगी। और यहाँ पर जो है दूध भी गर्म हो गया है, तो अब मैं उसको दूध दे रही हूँ यहाँ पर। साढ़े 7 बज चुके हैं, अभी बजे नहीं है, 10 मिनट है 7:30 बजने में। और मैं आ गई हूँ सब्जी बना के फ्राई करके। और मैंने बनाई है मटर और फूल गोभी और आलू मिक्स वेज होती है जो, वो बनाई है। और आज भी मेरा मन नहीं हो रहा था खाना बनाने का, तो मैंने वंशिका को बोला पापा को ना फ़ोन करके बोलो कि मम्मी का आज खाना बनाने का मन नहीं है और आज हम लोगों का मीठा खाने का मन है, तो कुछ मीठा लेकर आना। वंशिका ने फ़ोन करके अपने पापा को बोला कि पापा 2 बातें हैं, आप मानोगे? तो उसके पापा ने बोला क्या? तो बोलती है एक तो पहली बात ये कि मम्मी का खाना बनाने का मन नहीं हो रहा है, और दूसरी बात ये कि कुछ मीठा लेकर आना। उसके पापा ने फ़ोन कट कर दिया। बेटा बोला अभी घर आता हूँ बेटा, तब बात करते हैं इस बारे में। तो फिर मैंने फटाफट से सब्जी वगैरह कट करके बना दी। मैंने कहा आते ही बोलने वाले हैं कि रोज़ ही करती है, रोज़ तेरा खाना बनाने का मन नहीं होता है आजकल। और सच में होता है, मतलब सुबह भी बनाओ दोपहर में भी, तो शाम आते आते ना किलस सी चढ़ जाती है। खाना खाना रोज़, तो क्या खाना बनाए यार रोज, मतलब वही सब्जियां वही सब खा खा के बोर हो चुके हैं। और बाहर का खाना खाया वो भी एक दिन अच्छा लगता है, 2 दिन बस, तीसरे दिन नहीं बाहर का भी खाया जाता है। तो बस यही है। और मम्मी से भी मैं अभी बात कर रही थी थोड़ी देर पहले ना, तो मैंने मम्मी से बोला कि मम्मी आज मेरा खाना बनाने का मन नहीं है, काश कि आप एक कटोरी सब्जी मुझे ऐसे ही दे देते। कुछ ऐसा सिस्टम होता ना फ़ोन पे कि फ़ोन से ही सब्जी वब्जी भी ले लो, कितना अच्छा रहता। तो पापा ने बोला कि तो फिर खिचड़ी बना लो। मैंने कहा नहीं, खिचड़ी नहीं बनाऊँगी, खिचड़ी के नाम से गुस्सा आ जाता है। तो मैंने कहा चलो बनाना तो ही, और अगर पुलाव भी बनाती खिचड़ी भी बनाती तो टाइम उतना ही लगता है, क्योंकि पुलाव में भी वही सब सब्जी भी कट करनी होती है, सब कुछ तो करना होता है। तो इससे अच्छा सब्जी और रोटी बना दो, सिंपल सी बात। तो अभी जा रही हूँ पूजा करने के लिए, काफ़ी टाइम हो गया है। वैसे 7 बजे पूजा कर लेती हूँ, लेकिन आज 7:30 हो गया है, तो जा रही पूजा करने। और ये ऑफिस से निकल चुके थे ठीक 7 बजे, तो अभी ये भी पहुँचने वाले होंगे। तो चलिए फटाफट से जाती हूँ पूजा करने, अपने थोड़े से और जो मेरे काम है ना शाम के, वो निपटा लेती हूँ। उसके बाद थोड़ी देर में आऊँगी आप लोगों से फिर से बातें करने। चलिए थोड़ी देर में मिलती हूँ आप लोगों से। फाइनली आ गई है जलेबी। तो हम लोगों ने तो बस मजाक किया था, और सच में जो है जलेबी आ गई है। कैसी हो रही है? लीजिए आप भी खा लीजिए, थोड़ी सी तुम भी खा लो। यम्मी है। अब आ गई हूँ रूम पे कपड़ों को फोल्ड करने के लिए। तो कपड़े काफ़ी सारे जो है धुले हुए थे, तो उनको फोल्ड कर रही हूँ। और जो प्रेस वाले कपड़े होते हैं उन्हें प्रेस करने के लिए मैं अलग रख देती हूँ। और ये काम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, और हर रोज़ ही ये काम होता है कपड़े धोने का और उनको फोल्ड करके रखने का। लेकिन रूम मैं चेंज करती रहती हूँ, कभी मैं इस वाले रूम में फ़ोल्ड करती हूँ, कभी मैं दूसरे वाले रूम में कपड़े फ़ोल्ड करती हूँ। तो यहाँ पर सबके कपड़े फ़ोल्ड हो गए हैं, और अब मैं जो है अपनी अपनी अलमारियों में इनको रख रही हूँ। तो सबसे पहले मैं अपनी अलमारी में रख रही हूँ, और उसके बाद जो ये रज़ाई है ना, इसको मैं रख दूँगी वापस, क्योंकि अब जो है थोड़ी थोड़ी सी गर्मी शुरू हो गई है। तो इतनी मोटी रज़ाई होती है उसमें गर्मी लगती है, तो मैं पतली वाली रज़ाई निकाल रही हूँ। और जो दूसरी वाली रज़ाई है बड़ी वाली, उसको मैं वापसी इसी के अंदर रख दूँगी।
अभी जो है मैंने ड्राई क्लीन नहीं कराई है क्योंकि अभी मुझे जाना है मायके कुछ दिनों बाद। तो वहाँ से आने के बाद फिर थोड़ा सा और गर्मी बढ़ जाएगी, तो वहाँ से आने के बाद जो है मैं सारे जितने भी गर्म रज़ाई और कंबल हैं वो ड्राई क्लीन करवा दूँगी। और यहाँ पर जो है डिनर मैं बना चुकी थी, तो अब आ गई हूँ किचन को क्लीन करने के लिए। नाइट टाइम जो किचन क्लीनिंग रूटीन होता है मेरा, तो यहाँ पर जो है मैं किचन क्लीन कर रही हूँ। और देख सकते हैं आप नीचे जो मेरे बॉक्स है ना वो बहुत ज़्यादा मैसी हो रहे हैं, तो मैं उनको भी क्लीन करूँगी कल, क्योंकि ये सामान जो है मैं उठाती हूँ तो मैं तो सही जगह पे रखती हूँ, लेकिन बच्चे यहाँ पर छेड़ते रहते हैं कभी कभी, तो वो भी जो है ना इधर उधर बॉक्स रख देते हैं। तो यहाँ पर जो है अच्छे से मैंने किचन जो है क्लीन कर ली है। तो अभी जो है टाइम हो चुका है, ठीक बज चुके हैं 9:30 और मैं आ गई हूँ रूम पे। सारा काम करने के बाद किचन क्लीन कर दिया है और रोटियां बना के रख दी थी। तो खाना ज़्यादा किसी ने भी नहीं खाया क्योंकि ना वो जलेबी आ गई थी, तो जलेबी खाई उसके बाद पेट भर गया। तो ना मैंने खाना खाया, ना वंशिका ने, ना वेदांश ने, इसके पापा ने भी ज़्यादा नहीं खाया, एक ही रोटी खाई। और अब ना मीठा खा लो उस टाइम पे तो बहुत अच्छा लगता है खाने में, लेकिन खाने के बाद ना कुछ अजीब सा हो जाता है, तो ऐसे ही हो गया था। तो भूख बिल्कुल ख़त्म हो गई और मैं सोची थी इससे अच्छा तो मैं खाना नहीं बनाती, कुछ हल्का फुल्का ऐसे ही बना लेती तो ज़्यादा अच्छा रहता। तो बस आ गए हैं मैं आप तो बस अब हम लोग आए हैं सोने के लिए। और मुझे आप लोगों को एक बात बतानी है कि कल रात की बात है, करीब 12 से 12:30 के बीच की बात होगी। और 12 से 12:30 के बीच की बात इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जब उस टाइम पे मैं उठी तो करीब 12:20 हो रहे थे। हाँ, 12:15 से 12:20 कुछ ऐसा ही टाइम हो रहा था। तो हुआ ये कि कल रात हम लोग इसी रूम में सो रहे थे, मैं और वंशिका, और आधी रात को करीब वैसे मुझे नींद आ गई थी, एकदम से आधी रात को कुछ आवाज़ आई और एकदम से मेरी आँख खुल गई थी। तो बहुत ही भयानक आवाज़ थी, रोने की आवाज़। मैं ना उठ के बैठ गई, मैं और ना जैसे होता है ना जब आप अचानक से कुछ सुनो ना तो दिल में एकदम तेज़ से धक धक होना शुरू हो जाता है, वही हो गया। और जब उठ के बैठी तो ना वो कुत्ते के रोने की आवाज़ थी। तो बाहर ना डॉगी बहुत रोते हैं आजकल, लेकिन जो कल वो रो रहे थे ना, आप यकीन मानिए इतना गंदा वो रो रहे थे। एक बार को मेरा मन किया कि मैं उठ के बैल्कनी में जाऊं और वहाँ का जो साउंड है ना, उनका कुत्तों का जो रोने की वो जो गंदी सी आवाज़ थी ना वो रिकॉर्ड कर लूँ, लेकिन आप यकीन मानिए मेरी इतनी हिम्मत नहीं हुई कि मैं उधर की बैल्कनी खोल के और बाहर जाके देखूं कि क्या हो रहा है, क्यों रो रहे हैं ऐसे। बहुत देर तक, करीब 10 मिनट तक जो है ना वो कुत्ते रोते रहे। और कुत्ते की रोने की आवाज़ भी बहुत, मतलब एक कुत्ता होता है जैसे रोते हैं नॉर्मली, लेकिन वो बहुत ही गंदी तरीके से रो रहे थे। और वो एक कुत्ता बहुत ज़्यादा रो रहा था और जो 2-3 थे ना वो बहुत मतलब कम रो रहे थे, पर रो वो भी रहे थे। तो बहुत ज़्यादा डर लग गया था मुझे रात को। मैं बैठ गई थोड़ी देर ऐसे ही, और उसके बाद जब वो शांत हुए ना उसके बाद मैं सोई हूँ। तो आजकल बहुत टाइम से ना ऐसी आवाज़ें यहाँ पर सुनाई देती है, कुत्ते बहुत ज़्यादा रोते हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन कभी कभी बहुत ही गंदी आवाज़ में रोते हैं। तो मतलब ऐसा लगता है कि कोई ना इंसान रो रहा होगा, इस तरीके से रोते हैं। तो अगर मुझे आज ऐसा हुआ और अगर मैं आज ऐसी चीज़ें कुछ सुनूंगी ना तो मैं ज़रूर रिकॉर्ड करूँगी और आप लोगों को ज़रूर सुनाऊँगी कि किस तरीके से रोते हैं। आप भी सुनोगे ना तो आपको भी लगेगा कि हाँ सच बात है। तो बस यही है। तो चलिए आज के व्लॉग का ही यहीं पर करती हूँ, और धीरे इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि वंशिका आ गई है सोने के लिए और वंशिका के पापा और वेदांश टीवी देख रहे हैं। तो मुझे तो बहुत तेज़ नींद आ रही है, इसलिए मैं सोने के लिए आ गई हूँ। तो चलिए आज के ब्लॉग का यहीं पर करती हूँ और आपको अपने अगले ब्लॉग के साथ मिलती हूँ। तो चलिए, अगर ब्लॉग पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट एंड टेक केयर।